हाय माय यूट्यूब फैमिली, गुड इवनिंग। सो गाइस, अर्पित, अंशिका कहाँ गई? तो मैं अभी छत पे आई हूँ और आप देख सकते हैं बारिश हो रही है और आज हमारे बच्चे स्कूल भी नहीं गए। तुम छत पे चली गई? ये देखिए गए, मेरी बेटी सबसे टप वाले पे चली गई है। तो कहीं कहीं बारिश ही नहीं हो रही है और कहीं कहीं इतनी बारिश तेज़ हो रही है कि क्या ही बताऊँ। तो अभी हम सबसे टॉप वाले छत पे आई हूँ। अच्छा लग रहा है। ये वहाँ ज़्यादा आगे मत जाओ, ये गाइस आगे जा रही है और आगे का दीवार जुड़ा नहीं है, तो अभी डर है बच्चे मतलब आगे जाएंगे तो गिरने का। नीचे वाले फ्लोर से सबसे टॉप वाले पे आने पे ही मैं थक गई। ये देखिए, ये अंशिका इधर छत पे आई खेलती थी। एक दिन ये ट्यूशन नहीं जाना चाह रही थी तो छत पे आके पानी पानी खेल रही थी और मैं पूरे घर ढूंढ रही थी कहाँ चली गई। तो अच्छा लग रहा है। देखिए अभी तो आकाश में बादल दिख रहे हैं, बढ़िया लग रहा है। सो गाइज, ये देखिए, ये मेरा ना मेरी काम बंद है घर का, क्योंकि पानी की यहाँ बहुत ज़्यादा समस्या होती है। मतलब मैं अप्रैल, मई, जून, जुलाई, शायद 3 महीने बहुत पानी की दिक्कत होती है, पानी नहीं चढ़ता है। तो अभी हमारा काम बंद है घर का, प्लास्टर नहीं हो रहा है। फ्रेंडशिप डे है तो नहीं, आज फ्रेंडशिप डे संडे को आता है। लेकिन आज ही रहते हैं और सब लोग मनाते संडे को। अच्छा, तो मेरी बिटिया रानी का कहना है कि आज फ्रेंडशिप डे है। तो गाइज, क्या फ्रेंडशिप डे है मुझे बताइएगा। लोग मनाते संडे को क्योंकि फ्रेंडशिप डे फर्स्ट दिन यही था। अच्छा, इसको बोल रही है कि आज ही मतलब फ्रेंडशिप डे रहता है, लेकिन मनाते हैं लोग संडे को। तो क्या ऐसा है? मुझे तो नहीं पता था। क्या कर रही हो? तो गाइस ये देखिए, सबसे टॉप वाले पे आई हूँ। ये देखिए, इधर से मेरा ये आंगन जैसा हो गया है। देखिए, ये देखिए सोलर पैनल लगी है। तो जो भैया आए थे सोलर पैनल लगाए थे, वो बोल रहे थे कि इसके अंदर मतलब झूला लग सकता है गुड़िया के लिए, लेकिन हम झूला नहीं लगाए कि मुझे डर लग रहा था कहीं करंट वरेंट ना लगे। लेकिन ऐसा भैया बोल रहे थे कि वैसा कुछ नहीं डर है। तो गाइस, बस हम यही आए हैं। अब शाम का समय हो रहा था, थोड़ा बहुत टहलेंगे भी और सोचे कि टहलते टहलते एक वीडियो बना लूँ।